हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो मैं पहाड़ी ब्लॉगर रेखा शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने आज के ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, सुबह का मौसम आप देख सकते हो। हमारे यहाँ पे हल्की हल्की सी बारिश हो रही है, रिम झिम करती मीठी मीठी बारिश। तो चलो, मैं जा रही थी अपनी गाय के पास, गाय को घास देने। तो ये ले लिया, देखो मैंने छाता। तो चलते हैं फ्रेंड्स अपनी गाय को घास देने और गोबर वगैरह उठाने। और फ्रेंड्स, चुन्नी को मैंने कुछ इस तरह से बांध रखा है क्योंकि आज हमारे यहाँ पे ठंडा ठंडा मौसम हो गया है। और हाँ, बहुत अच्छा मौसम हो गया है, हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। और ये देखो फ्रेंड्स, अब जो है तो मेरे किचन गार्डन में भी पानी मिल जाएगा। मेरे धनिए को, प्याज को, आलू वगैरह जो भी कुछ लगाया हुआ किचन गार्डन में, वहाँ पे मेरे मटर थे, मटर में बहुत अच्छा फूल पड़ा हुआ था, तो अब उसके लिए भी पानी मिल जाएगा। और सुबह सुबह का मौसम है, ठंडा ठंडा बारिश लग रही है, बहुत अच्छी बारिश हो रही है, रिम झिम करती। और अच्छा आई, देखो पाखू लगी बाँ बाँ करने। और यहाँ पे लगा रखे हैं मैंने, ये देखो, इसको बोलते हैं हमारे परावली। परावली के नीचे जो ऊपर से टीन है ना, टीन के, ये देखो फ्रेंड्स, ऊपर ये जो टीन है ना, टीन के ऊपर से ये जो पानी आएगा नीचे इन बाल्टियों में इकट्ठा हो जाएगा और गाय को पिलाने के लिए हो जाएगा। यहाँ पे भी लगा रखा है मैंने, ये देखो नीचे ऐसे। और फ्रेंड्स, आज हमारे यहाँ पे 5:30 बजे की बारिश लगी हुई है सुबह की। और अभी टाइम हो रहा है 8 बजे का। और 8 बजे तक हमारे यहाँ पे बहुत अच्छी रिम झिम करती हुई बारिश हो रही है, जिसको हम बोलते हैं रचुआ बारिश। तो रचुआ बारिश हो रही है। और फ्रेंड्स, ये देखो आप, नाशपाती में कितना सुंदर फूल पड़ा हुआ है। और ऊपर मैंने ये देखो अपने जो गोबर के बनाए हुए हमने उपले गोइटू, इनको मैंने बहुत अच्छी तरह से रात को ही लगा दिया था। तो इनको बोलते हैं फ्रेंड्स हमारे कुआरा। ये देखो, ये लगाया हुआ मैंने गोइटू का कुआरा। तो ये ऊपर वाले गोइटू मेरे भीग जाएंगे और नीचे वाले जो गोइटू है वो सूखे बच जाएंगे। तो रात को वैसे लग नहीं रहा था कि आज बारिश होगी, लेकिन बहुत अच्छी बारिश हो रही है, रचुआ बारिश हो रही है। और ये देखो फ्रेंड्स, गाय के कंबल निकाल के मैंने यहाँ पे छोड़ रखे थे क्योंकि अब काफी दिनों से बहुत तेज धूप हो रही थी, तो ऐसा लग रहा था कि अब इनकी जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आज की ये जो बारिश है, इससे फिर से ठंड हो गई। तो ये तो मेरे भीग गए बाहर ही। यहाँ पे भी मैंने रात को ये छोटा सा कुआरा लगा दिया था अपने गोइटू का, लेकिन थोड़े से गोइटू मेरे ऐसे बच गए थे, पता नहीं था कि बारिश हो जाएगी रात को, और ये गए भीग। और कल हमने गाय को जो घास निकाल के लाई थी वो भी मेरी देखो बाहर ही भीग गई। और फ्रेंड्स, बाहर आज बहुत ही अच्छा मौसम बना है। बस अब ये बारिश अच्छी तरह से हो जाए ताकि ये जो पेड़ पौधों में फूल पड़ रहा है, ये इनके लिए। तो छतरी को छोड़ देते हैं अब यहाँ पे और खुद चलते हैं अंदर अपनी गौरा के और पाखू के पास। ये देखो फ्रेंड्स, गौरा और ये पाखू, इनके पास नीचे कितना सारा गोबर है। तो चलो पहले इनके नीचे गोबर की सफाई करते हैं और फिर इनको घास डाल देते हैं। गौरा, तो आज तो पुत्ता बरखा होगी और कांबड़ भी सी जगह बाहर है ना मेरी गौरा रानी। बारिश हो गई, बारिश, और कंबल तो भीग गया, ठंड लगेगी अब मेरी गौरा को, है ना। तो फ्रेंड्स, पहले ये गोबर वगैरह उठा लेते हैं, उसके बाद फिर गाय को घास देंगे और फिर चलूंगी मैं किचन के लिए। और बाहर अब हवा लगी है बहुत ठंडी ठंडी। तो बोलते हैं ना कि जब हवा लगती है ना तो बादल उड़ जाते हैं और इस वजह से बारिश भी नहीं होती। तो फ्रेंड्स, अब कर लेती हूँ मैं अपनी गौशाला की सफाई। बहुत सारा गोबर है गाय के पास पूरी रात का, और नीचे देखो गौच का डगड़ा भरा हुआ है, इसको भी साफ कर लेते हैं। पाखू कैसे कर रही है रोड़ा राड़ी। पाखू आइन बोलता जीव सुक्का का खाने खे है, बोलता जीव सुक्का का खाने खे, खाई लो वो सुक्का का। धूप लगोगी जी ने ना, तेरे बांधूंगी बाहर, तेरे खाए हरा का, ऐसे लग जाएगी ये धूप। मौसम लग गया अब, देखो
भगवान अभी तो बारिश कर दे बहुत सारी, पूरा दिन आज बारिश होनी चाहिए ताकि पशु और जानवरों के लिए घास हो जाए, जंगल में भी और खेतों में भी। जानवर तभी भागते हैं जंगल से खेतों की ओर जब उनको जंगल में कुछ नहीं मिलता खाने के लिए। अगर बारिश हो जाएगी ना तो जानवरों को भी खाने के लिए कुछ जंगल में हो जाएगा और खेतों में गाय के लिए कुछ ना कुछ हो जाएगा फिर लेने के लिए। और फ्रेंड्स, जिस खेत में मैंने ये पुतले बनाए हुए ना, इस खेत में बहुत अच्छी कनक थी जो कि पिछली रात को ही राल ने बिल्कुल साफ कर दी। ये देखो बिल्कुल साफ हो गया अब ये खेत, इसमें बड़ी बड़ी कनक हो गई थी मेरे। तो फ्रेंड्स, बारिश अब बंद हो गई, मैंने भी छाता अपना बंद कर दिया और अब चलती हूँ किचन के लिए। यहाँ से ले लेती हूँ अपने किचन गार्डन से हरा धनिया, दाल में डालने के लिए आज बना रखी है मैंने मोटी दाल, राजमा, चने, माँ, दलुए। ये धनिया मेरा काटने वाला धनिया है, लेकिन इसको मैं अभी नहीं काटूंगी। अभी मैं यहाँ से थोड़े से बड़े बड़े पत्ते निकालूंगी। ये देखो फ्रेंड्स, ऐसे, वाह बहुत अच्छी। और ये देखो मेरा किचन गार्डन कैसे गिर गया पूरा धनिया नीचे। और यहाँ पे ये मटर है, अरे नीचे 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 गिर गया सारा धनिया। हवा भी चल रही थी ना और बारिश भी हुई तो उस वजह से पूरा धनिया नीचे ढल गया। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे मटर में लग गई है अब हरी हरी फलियाँ लगने, हरे हरे मटर, हरी हरी फलियाँ। तो इनको थी बारिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत, जो कि आज थोड़ी थोड़ी सी ज़रूरत इनकी पूरी हो गई। चलो थोड़ा थोड़ा पानी मेरे किचन गार्डन में हो गया धनिए के लिए भी। और धनिए का बाहर बाहर वाला पत्ता निकाल देंगे। ये देखो फ्रेंड्स, ऐसे हरा हरा धनिया। और मेरा हाथ हो गया बिल्कुल ठंडा ठंडा। ठंडा ठंडा पानी था, ठंडा ठंडा। अभी ये पूरा धनिया नीचे गिर गया है बारिश की वजह से और हवा की वजह से भी। जब थोड़ी सी धूप लगेगी ना तो ये पूरा उठ जाएगा फिर से। तो ये देखो मेरा छोटा सा किचन गार्डन, जो कि अब बारिश की वजह से बहुत ही हरा भरा दिख रहा है। और यहाँ पे मेरा ये घर। तो फ्रेंड्स, ये ले लिया मैंने हरा धनिया भी। अब बारिश भी बंद हो गई और बाहर जो है तो मौसम बहुत ठंडा ठंडा हो गया, हवा चल पड़ी। अब बारिश, बादल जो है तो चारों तरफ घूम रहे हैं, बारिश अभी हो भी सकती है। ठंडे ठंडे हो गए मेरे हाथ भी। और ओह, छाता भी मैं अंदर ही ले आई, छाते को छोड़ देती हूँ बाहर। अरे धनिया छोड़ देते हैं इधर। ये डाल दिया दाल के बीच हरा धनिया। तो फ्रेंड्स, गौरा और पाखो को बांध दिया मैंने थोड़ी देर बाहर धूप में। हल्की हल्की सी धूप निकल गई है और आसमान में वैसे बादल है, लेकिन बारिश जो है तो बंद हो गई है और हवा लग रही है। बहुत ज़्यादा तूफान चला हुआ है हमारे यहाँ पे। ये देखो फ्रेंड्स, बारिश तो हमारे यहाँ पे बंद हो गई है। गौरा और पाखो को बांध दिया मैंने थोड़ी देर बाहर, घास वगैरह खा लेंगे, फिर इनको पानी पिलाऊंगी और फिर बांधूंगी इनको अंदर। बीच बीच में धूप आ रही है और बीच बीच में फिर बादल आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ करती हूँ मैं अपने ब्लॉग का एंड। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। राधे राधे फ्रेंड्स, बाय बाय।